किसी बड़े, बिना किसी उत्साह के घर में एक फ्लफी सफ़ेद बिल्ली नामक स्नोबॉल और एक चतुर ग्रे माउस व्हिस्कर्स की क्लासिक खेल शुरू होने जा रही है। उनका एक ही लक्ष्य है, एक दूसरे की तलाश में जीतना। हमारा अभिनेता स्नोबॉल, बिल्ली, हमेशा अपने हुनर से जूझता है। वह तेजी से व्हिस्कर्स के पीछे दौड़ेगा, जो सावधानीपूर्वक हर चिचली हुई आवाज़, हर आवाज़ का पता लगाने की कोशिश कर रहा है। व्यापार जैसा कोई भी घटनाक्रम हमेशा अप्रत्याशित होता है और इसके साथ ही स्नोबॉल हमेशा अपनी चाल में फंस जाती है।